अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू आमिर स्पीक्स। आज की वीडियो के अंदर आप लोगों से मैं बात करने वाला हूँ ओले मैक्स 8 की। पाकिस्तानी मार्केट के अंदर ये बजट स्मार्टफोन्स की रेंज के अंदर इंक्लूडेड है, यानी कि 11,000 के प्राइस टैग के अंदर इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया है। अगर बात करूं इसके स्क्रीन साइज़ की 6.5 इंचज़ का यहाँ पर आपके पास स्क्रीन साइज़ देखने को मिल जाता है। एचडी रेजोल्यूशन के साथ ये आपको पाकिस्तानी मार्केट के अंदर अवेलेबल है। और अगर बात करूं इसके डिस्प्ले साइज़ की तो यहाँ पर 6.5 इंचज़ का वाटर ड्रॉप नॉच आपको देखने को मिल जाती है। बैक साइड के ऊपर एक खूबसूरत सी स्लीक सी स्लिम सी आपको लुक्स प्रोवाइड करता है। 4 कैमरे आपको नज़र आते हैं, लेकिन वहाँ पर सिंगल कैमरा यूज़ हो रहा है 8 मेगापिक्सल का। तो यहाँ पर बैक साइड के ऊपर जो 8 मेगापिक्सल का कैमरा है, बाकी की जो कैमरे हैं वो कैमरे नहीं है, जस्ट आपको अच्छी लुक प्रोवाइड करने के लिए शेप अप किए गए हैं। उसके अलावा फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको देखने को मिल जाता है बैक साइड के ऊपर। 3 डिफरेंट कलर्स के अंदर ये मौजूद है, एक पर्पल है, ब्लैक है, लाइट ग्रीन भी आप उसको कह सकते हैं, आपको जो थर्ड कलर देखने को मिलता है। तो जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं हमें क्या रिजल्ट प्रोड्यूस करके देती है ये डिवाइस। पाकिस्तानी मार्केट के अंदर वैल्यू फॉर मनी है या नहीं, ये तो हम बाद में डिसाइड करेंगे। आप लोग ओले के स्मार्टफोन्स की काफ़ी ज़्यादा फरमाइश कर रहे थे, तो कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे लाजमी बताइएगा आप खुश हैं। जल्दी से करते हैं अनबॉक्स अपनी इस डिवाइस को, देखते हैं क्या रिजल्ट हमें प्रोड्यूस करके देती है। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यार आ चुका हूँ मैं अपने ओले मैक्स 8 के ऊपर, ब्रॉड एंड कॉम्प्रिहेंसिव, और यहाँ पर सिंपली आपको ओले की ब्रांडिंग देखने को मिल रही है। लेफ्ट साइड और राइट साइड के ऊपर सिंपली ओले मैक्स 8 की ब्रांडिंग है, PTA अप्रूव्ड है। बॉटम साइड के ऊपर आए तो यहाँ पर सिंपली आपको इसका वेरिएंट नंबर मिल जाता है, और यहाँ पर कलर जो है वो ब्लैक के अंदर मौजूद है। टॉप साइड के ऊपर ओले की ब्रांडिंग है। बैक साइड के ऊपर आए तो यहाँ पर सिंपली आपको देखने को मिल जाती है 6.5 इंचज़ की HD प्लस वाटर ड्रॉप स्क्रीन। उसके अलावा 3350 मिली एम्पास की बैटरी मिल जाती है, रिमूवेबल बैटरी है। उसके अलावा 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। बैक कैमरा जो है मेन लेंस 8 मेगापिक्सल का है। उसके अलावा यहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है वो आपको देखने को मिल जाता है सिंपली। उसके अलावा अगर बात करूँ यहाँ पर इसको ओपन करते हैं, देखते हैं हमें क्या रिजल्ट प्रोड्यूस करके देता है ये डिवाइस। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाती है डिवाइस। तो डिवाइस को मैं रिमूव करता हूँ और इसको रख देते हैं साइड पे। इसको बिल्कुल लास्ट में हम बात करेंगे। बॉक्स के अंदर जो दीगर कंपोनेंट हमें देखने को मिलते हैं, उसके यहाँ पर सिंपली बैटरी का रैपर है। तो बैटरी जो है ऑलरेडी मैं लगा चुका हूँ। उसके अलावा 1 एम्पेयर की पावर ब्रिक आपको देखने को मिल जाती है। उसके अलावा यहाँ पर आपको चार्जिंग स्लॉट मिल जाती है। लास्ट में हैंड फ्री देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपका सिलिकॉन केस देखने को मिल जाता है। एक ग्लास प्रोटेक्टर देखने को मिल जाता है। उसके अलावा लास्ट के अंदर आपको वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर सर्विस सेंटर जो है वो कराची के अंदर मौजूद है। तो आ गया हूँ मैं अपने डिवाइस के ऊपर। सिंपली इसका जो रैपर है इसको रिमूव करते हैं, देखते हैं मैं क्या रिजल्ट प्रोड्यूस करके ये डिवाइस को मैं ऑन कर चुका हूँ। तो सिंपली चलते हैं हम इस डिवाइस के ऊपर, क्या रिजल्ट प्रोड्यूस करके देती है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं इस डिवाइस की। तो सिंपली अगर बात करें इसकी जो एंड्रॉयड वेरिएंट है वो आपको 10 देखने को मिल जाता है। उसके अलावा दीगर स्पेसिफिकेशंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपके पास 8 मेगापिक्सल का मेन लेंस है, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, वाटर ड्रॉप नॉच आपको देखने को मिल जाती है। उसके अलावा अगर बात की जाए इसकी स्टोरेज की तो यहाँ पर आपके 16 GB की इंटरनल स्टोरेज आपको अवेलेबल है। उसके अलावा 2 GB रैम भी आपको देखने को मिल जाती है। तो सिंपली यहाँ पर कुछ टेस्टिंग वगैरह कर लेते हैं, इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर को टेस्ट आउट कर लेते हैं और बाकी इसकी बिल्ड क्वालिटी देखते हैं किस तरह की है। तो सिंपली फिंगरप्रिंट स्कैनर को टेस्ट आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा स्लाइटली डिले आपको देखने को मिला, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिले आपको देखने को नहीं मिला। ऑल्दो अपनी प्राइस टैग के लिहाज से ठीक परफॉर्म कर रही है। 11,000 के प्राइस टैग के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर की फैसिलिटी अवेलेबल हो रही है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। उसके अलावा अगर बात करें बाकी की चीज़ों के ऊपर तो सिंपली 6.53 इंचज़ की आपको स्क्रीन देखने को मिल जाती है। और उसके अलावा अगर बात करें बैटरी वगैरह भी आपको तकरीबन 1 दिन का बैटरी बैकअप इस डिवाइस के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली इसको मैं टेस्ट कर लेता हूँ उसके कैमरा को। तो यार सिंपली यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ मैंने क्लिक की हैं, आप देख सकते हैं। ये इसका मेन कैमरे का रिज़ल्ट है। लो लाइट्स के अंदर इसके मेन कैमरे का रिज़ल्ट आप देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर थोड़ी सी हाईलाइटिंग के अंदर आप इसका रिज़ल्ट देख सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करो फ्रंट कैमरे की तो फ्रंट कैमरे का रिज़ल्ट भी आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रंट कैमरा जो है निस्बतन बेहतर परफॉर्म करता हुआ दिखाई दे रहा है बैक कैमरे के। ऑल्दो यहाँ पर लाइटिंग वगैरह जो है वो ज़्यादा अच्छी आपको देखने को मिलती है, तो यहाँ पर आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलेंगे। उसके अलावा बात करते हैं इस डिवाइस की। तो यार सिंपली आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मैंने टेस्ट आउट करवा लिया, इसका कैमरा भी टेस्ट आउट करवा लिया। अगर बात करें इसकी लुक्स और डिज़ाइन की तो यहाँ पर जो आपको डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है वो यहाँ पर बैक साइड के ऊपर यहाँ पर सिंपली आपको सिंगल कैमरा देखने को मिलता है। उसके नीचे सिंपली आपके पास फिंगरप्रिंट स्कैनर है। बॉटम साइड के ऊपर ओले की ब्रांडिंग है और ब्लैक कलर आपको देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं LED फ्लैश भी आपको देखने को मिल जाती है। पावर बटन के साथ सिंपली यहाँ पर आपके पास वॉल्यूम रॉकर्स अवेलेबल हैं। और अगर बात करूँ मैं बॉटम साइड की तो यहाँ पर स्पीकर ग्रिल के साथ आपको चार्जिंग स्लॉट मिल जाती है, एक अदद माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है। टॉप साइड के ऊपर 3.5 mm का ऑडियो जैक भी आपको अवेलेबल है। तो ये यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ओले मैक्स 8 की तो पाकिस्तानी मार्केट के अंदर इसका प्राइस टैग जो रखा गया है 11,000 रुपये रखा गया है।
इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर ऑलमोस्ट सिमिलर काइंड ऑफ स्पेसिफिकेशंस आपको इस प्राइस टैग के अंदर देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर जो सबसे एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ अगर इसकी मैं बात करूँ जो कि इसका सेलिंग पॉइंट हो सकता है वो इसकी लुक्स है। अगर बात करूँ इसकी लुक्स की तो यहाँ पर काफ़ी प्रीमियम लुक आपको दिखाई गई है, लेकिन अगर बात करूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी की तो यहाँ पर आपको बिल्कुल प्लास्टिक की जो बिल्ड क्वालिटी है वो देखने को मिलती है। कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको बिल्ड क्वालिटी देखने को नहीं मिलती। फ्रंट साइड के ऊपर अगर बात करूँ तो यहाँ पर आपको नॉच देखने को मिल जाती है, लेकिन इसकी जो बॉक्स कंटेंट है वो ऑलमोस्ट सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाती है। ये एक इसका प्लस पॉइंट आपको देखने को मिलता है। बाकी अगर बात करूँ इस डिवाइस की तो यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का मेन लेंस था, बैक साइड के ऊपर 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा था, 6.53 इंच की स्क्रीन थी। ये ओवरव्यू है इस डिवाइस का। अब आप लोग मुझे बताएं कि ये डिवाइस जो है पाकिस्तानी मार्केट के अंदर 11,000 के प्राइस टैग के अंदर ये वर्थ रखती है या नहीं। कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे लाजमी बताइएगा। आपको जो फीडबैक है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। उसके अलावा हमारे जो स्पॉन्सर है इस वीडियो के ओले, उनका ये कहना है कि जो उनके सर्विस सेंटर हैं वो कराची के अंदर फ़िलहाल अवेलेबल हैं और आने वाले वक्त के अंदर पूरे पाकिस्तान में भी वो अवेलेबल कर देंगे। तो जब करेंगे तब की तब देखी जाएगी, लेकिन कराची वाली को अगर आप अवेल करना चाहते हैं, कोई सर्विसेज वगैरह लेना चाहते हैं तो वहाँ पर आप जाकर ज़रूर रब्ता करें। मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर उनकी वेबसाइट वगैरह और उनके नंबर्स वगैरह आपको दे दूँगा, तो मुझे मैसेज करने की बजाय आप डायरेक्टली उनको कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, दोस्तों शेयर भी लाजमी कीजिएगा, और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ किसी आने वाली नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।